Good afternoon, children. In the online session today, we have learned a lesson that is, it's only a matter of practice. So as we know, practice means when we do the things again and again or repeatedly, that is called as a practice. So it's only a matter of practice. That means when you practice something, you will be perfect in that thing. यानी जब भी आप किसी चीज़ का practice करते हो continuously, तो आप उस चीज़ में perfect बन जाते हो. So here the story is about the two people who used to live in a China. So story दो people की है जो China में रहते थे. So let's go through. First of all, we will see the picture. What is in the hand of this man? He is holding a bow and on his back there are the arrows. And this man is holding a oil can. And he is showing some of his skill. यानी वो अपनी कुछ skills बता रहा है. So let's see what's in the story. Long, long ago, in far away China, there lived an archer. So ये archer, that means who shoot with arrow and a bow. So here you can see this is the archer because he is holding a bow and a arrow. So archer means a person who shoot with arrow and a bow, called Shen Yaozi. So his name is Shen Yaozi. He was very skilled archer. Skilled, that means a perfect, and could perform wonderful feats of archery. And he was able to perform an amazing and the different tricks of archery. Amazing यानी बहुत काफ़ी सुंदर, difficult यानी कठिन से कठिन tricks वो archery के करता था. And because of that he was a skilled archer. He could hit the target precisely. Precisely that means exactly, or we can say it as accurately, at the center even when it was placed at a very long distance. So what, he could hit the target precisely. Precisely that means accurately he can hit the target. Yani wo target ko, kisi bhi cheez ko agar wo target bana ke arrow and bow se shoot karna chahe to precisely yani accurately ekdam perfectly wo shoot karta tha. At the center, when it was placed at a very long distance, यानी अगर वो बहुत दूर के distance पे हो तो भी. He liked to show off his skill to the admiring crowds that gathered around him. So he liked, like that means you know, पसंद होना, to show off that means दिखाना, his skill to the admiring crowds. Admiring यानी जो तारीफ करने वाले होते हो, those who can praise. जो तारीफ करे, क्राउड्स दैट मीन्स द पीपल, इट इज अ कॉमन नाउन क्राउड. ओके, क्राउड दैट मीन्स द पीपल, दोज हु गैदर यानी जो जमा हुए लोग रहते हैं वो, दैट गैदर अराउंड हिम, गैदर यानी जमा होना, उसके आजू बाजू में जो लोग जमा होते थे जो उसकी तारीफ करते थे, उन्हें वो स्किल अपना दिखाना पसंद करता था. वन डे ही वॉज प्रैक्टिसिंग हिज स्किल इन फ्रंट ऑफ मेनी एडमायरर्स. सो वन डे वॉज ही वॉज प्रैक्टिसिंग हिज स्किल मेन इन फ्रंट ऑफ मेनी एडमायरर्स मीन्स इन फ्रंट ऑफ दैट मीन्स आपको पता है दैट इज सामने, एडमायरर्स यानी तारीफ करने वाले. व्हेन ही नोटिस्ड एन ओल्ड मैन स्टैंडिंग एट द बैक, यानी तभी उसने नोटिस किया, तभी उसने देखा कि एक ओल्ड मैन उसके पीछे खड़ा है. द मैन वॉज कैरिंग गार्ड्स ऑफ ऑयल. सो गार्ड्स यानी हम लोग लौकी खाते हैं तो वो कैसे रहता है, कुछ बड़े लौकी रहते हैं ना, सो उसमें से जो इनसाइड पोर्शन रहता है दैट वी यूज टू रिमूव. और ओल्ड पीरियड्स में यानी एशियन पीरियड्स में वो लोग क्या करते थे, इंस्टेड ऑफ यूटेंसिल्स, सब यूटेंसिल्स इतने नहीं थे, सो वो लोग क्या करते थे, वो लौकी का जो बीच वाला पोर्शन रहता था उसको रिमूव करके उसको सुखाते थे. एंड दैट कवर जो रहता था उसमें दे यूज टू कीप द ऑयल. So that was the guards of the oil. Here you can see it is in the hand of that this person. This is the old man who is holding the guard of oil that were hanging from a long cane on his shoulder. So wo guard of oil uske shoulder pe se hanging tha yani latak raha tha. All the other people were clapping their hands and praising Shen Yaozi. यानी जो बाकी लोग थे वो क्लैपिंग कर रहे थे, दैट मीन्स वो तालियां बजा रहे थे. एंड प्रेजिंग, प्रेजिंग यानी तारीफ कर रहे थे Shen Yaozi का, दैट मीन्स ऑफ दिस पर्सन. बट दिस ओल्ड मैन वॉज क्वाइट, बट ये जो ओल्ड मैन था वो एकदम क्वाइट था. ही नाइदर क्लैप्ड
नॉर अटर वर्ड्स ऑफ अ प्रेज, यानी उसने क्लैप भी नहीं किया और उसने एक वर्ड भी नहीं बोला. ही जस्ट स्टूड देयर नॉडिंग हिज हेड एंड सेड इट्स जस्ट अ मैटर ऑफ प्रैक्टिस. सो ही स्टूड देयर, यानी वो वहीं पे खड़े रहा. नॉडिंग यानी सिर हिलाना. आंसर इज जस्ट अ मैटर ऑफ प्रैक्टिस, यानी सिर्फ ये हम लोग जो प्रैक्टिस करते हैं ये आदत की वजह से होने वाली चीज़ है. शेन यावोज ही वॉज अनॉयड, यानी उसे गुस्सा आ गया. आर यू एन आर्चर योरसेल्फ? सो उसने पूछा, क्या आप एक आर्चर हो, धनुष चलाने वाले हो? Do you think anyone can do what I can do with my bow and arrows? So do you think, क्या आप सोच रहे हो कि anyone can do, कोई भी कर सकता है what I can do, जो मैं कर रहा हूँ अपने bows and arrows से. No sir, the old man replied, I am not an archer and I don't doubt your skill. All I said was everything is a matter of practice. So उसने क्या कहा, मैं आर्चर नहीं हूँ, I am not an archer, मैं धनुष चलाने वाला नहीं हूँ, but I don't doubt your skill. मैं आपकी स्किल के ऊपर डाउट भी नहीं करता हूँ, शक भी नहीं करता हूँ. All I said was everything is a matter of practice. मैंने सिर्फ इतना ही कहा कि जो भी हम करते हैं वो आदत की बात है. ओके, देन शेन यावोजी बिकेम वेरी एंग्री. शेन यावोजी क्या हो गया, गुस्सा हो गया. वॉट डू यू नो दैट यू पास सच अ थॉटलेस कमेंट्स ऑन अदर पीपल, हु आर यू? सो शेन यावोजी ने गुस्से से कहा, वॉट डू यू नो दैट यू पास सच अ थॉटलेस कमेंट्स. थॉटलेस यानी बिना सोचे, कमेंट्स यानी कमेंट्स पास करना, किसी को बोलना किसी चीज़ के बारे में. तो आप ऐसे किसी लोगों के ऊपर बिना सोचे कैसे बोल सकते हो? हु आर यू, आप कौन हो? सो इन द नेक्स्ट पीरियड वी आर गोइंग टू लर्न अबाउट दिस ओल्ड मैन, दैट हु वॉज ही एंड हाउ ही प्रूव दैट इट्स अ मैटर ऑफ प्रैक्टिस, यानी उन्होंने कैसे प्रूव किया कि ये सिर्फ प्रैक्टिस की बात है.